This is your Raju sir. Today I shall discuss about your topic, enzyme kinetics. So enzyme kinetics is a very important topic. So must be we are understanding this topic, my dear students. So because of very important, this is essay question of the topic in your subject. So that's why must be we are read and write to this enzyme kinetics topic. So first of all, my dear students, we are listening about to the enzyme kinetics. Kinetics means so it will containing to the energy. So which type of the energy? Kinetic energy. You know that here the potential energy, kinetic energy. So potential energy means so the storage of the energy at a certain place. So that energy is also known as a potential energy. But here the kinetic energy means so the flowing of the energy. The flowing of the energy from the one area to another area. So such a kinds of the energy is also called as kinetic energy. So here your topic is enzyme kinetics. So here the enzyme is containing different kinds of the energy. Which type of the energy? Kinetic energy. That is velocity of the energy is containing to this enzyme. So that's why we are easily understanding to the enzyme kinetics energy. So in this enzyme kinetic energy, in the cell system, in our body, our organism body have in the cell system. So different multicellular organism in eukaryotic cells and unicellular organism in prokaryotic cells. In the cell system, the thermodynamic properties can show the different direction to study the biochemical process. Thermodynamic matlab thermo matlab temperature. So temperature kehna, the thermodynamic property can show the direction to study the biochemical process. So copper in amara body me. So our body mein temperature kitna hai? 98.4 degrees temperature. So 98.4 degrees temperature mein kya karna, our body is containing to the number of the enzymes. So those are the enzymes is doing some functions. So enzymes is a biocatalytes. So those are the biocatalytes of the enzymes is doing some of the functions by the using of thermodynamic biochemical reactions. So in this biochemical reaction mein kya karna, aapka body mein, for example, aspirin enzyme are there. So here the aspirin enzyme is always which type of the energy are there? Kinetic energy. So in this kinetic energy of the aspirin enzyme, experimentally result in the typical enzymatic reactions. So aspirin enzyme. So that matlab kya karna, so here the equation is readily discovered by employees of the Bridges and Holden. So in this enzyme kinetics equation count edi in a first Bridges. BRIGGS Bridges and Holden. HALDEN Holden. So dekhiye, this is two scientists are there. So here the two scientists is equationally show to the enzyme kinetics. So enzyme kinetics equational kaise show karana, assumption of the steady state kinetic method. Overall one method use ki steady state kinetic method. Steady state kinetics. Steady state kinetics by a concentration of the following steps. Wo method use ki steady state kinetics method kaun use kiyana? Bridges and Holden. So Bridges and Holden kain ki use kaya? In the organism body is containing to the cell. So both are the cell is having the biochemical reaction process by the
by doing the enzymes. So that is a thermodynamic properties. So in this thermodynamic properties, basically some of the enzymes are there. So those are the enzymes which they have in the kinetic energy. The rate of the kinetic energy we can consider by the using of this steady state method of the enzyme kinetic reactions. So enzyme kinetics reactions, so understanding karna ke liye kaun wo de diya na Bridges and Holden, keep it your mind. So next one kya karna, wo method mein kya kya hai, let I will discuss you. For example, in this method mein, method number 1 mein kya kar raha hai wo dekhiye. So method number 1 mein kya karna, a typical enzyme catalyzing reaction involve the reversible formation. So wo enzyme kya karna, reversible formation mein kya karna na, एंजाइम क्या कर रहा है, इन्वॉल्व कर रहा है रिएक्शन के लिए रिवर्सिबल फॉर्मेशन. फॉर एग्जांपल, सो दिस इज ए एंजाइम, सो प्लस दिस वन सबस्ट्रेट, एंजाइम सबस्ट्रेट. सो एंजाइम सबस्ट्रेट रिएक्शन कैसे होगा ना, दिस वन रिएक्शन एंड दिस वन रिएक्शन, दैट मतलब क्या है, रिवर्सिबल रिएक्शन. फॉर एग्जाम्पल दिस रिएक्शन क्या कर रहे ना, एंजाइम एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स होगा, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स. फॉर एग्जाम्पल दिस रिएक्शन में क्या करना है, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स. सो हियर द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स इज सेपरेट टू द सबस्ट्रेट एंड एंजाइम, कीप इट योर माइंड. सो दिस वन एंजाइम में क्या मिलता है ना, रिवर्सिबल रिएक्शन. सो दिस इज ए रिवर्सिबल रिवर्सिबल रिएक्शन, रिवर्सिबल रिएक्शन. सो वो रिवर्सिबल रिएक्शन में क्या करना है, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स वो यूज करे आप लोगों में अंडरस्टैंडिंग करिए. सो दैट मतलब क्या, इन्वॉल्व द रिवर्सिबल रिएक्शन फॉर्मेशन ऑफ द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, आप लोगों में अंडरस्टैंडिंग करिए एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स. सो विथ इवेंटली द ब्रेक डाउन टू फॉर्म एंजाइम एंड अगेन द प्रोडक्ट. सो बाद में क्या कर रहे ना, सो दिस वन एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स अगेन क्या कर रहे ना, इवेंटली eventually to break down, eventually to break down enzyme plus productivity. So enzyme plus productivity form कर रहे, so enzyme plus productivity क्या करना, form कर रहे. So first one क्या करना, enzyme substrate complex, reversible reaction of the enzyme substrate complex form to the enzyme substrate, form to the enzyme substrate complex by the using of reversible reaction. So in this reversible reaction में क्या करना ना, enzyme substrate complex, this one complex है, वो complex क्या करना, breaking कर रहा है. So break करने के बाद क्या करना, substrate is conversion to the production. So substrate क्या करना, conversion कर रहे. So conversion करेगा तो कैसे form कर रहा है, कैसे release कर रहा है, enzyme productivity release कर रहा है, keep it your mind. So enzyme productivity release कर रहा है. So this one no, equation number one, keep it your mind. And in this equation number one में क्या करना ना, यहाँ पर क्या करना ना, the rate of the concentration, the rate of the constant is given by the reaction. So यहाँ पर क्या करना, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स एंड एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स इज एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स इज ब्रेक डाउन टू रिलीज टू द एंजाइम एंड प्रोडक्टिविटी. वो वाला रिलीज करने के लिए क्या करना ना, कॉन्स्टेंट चाहिए, रेट ऑफ द कॉन्स्टेंट. सो रेट ऑफ द कॉन्स्टेंट मतलब एनर्जी चाहिए, एनर्जी यहाँ पर. सो कितना एनर्जी यूज कर रहा है, इसने एनर्जी यूज कर रहा है हम लोगों को पता नहीं है, वो वर्ड में शो कर रहा है. वेर एज द वर्ड के वन, के टू, के थ्री एंड के फोर. सो के वन, के टू, के थ्री, के फोर. सो के वन, के टू, के थ्री, के फोर आर क्या है, वो वाला रेट कॉन्स्टेंट रिएक्शन ऑफ द रेट कॉन्स्टेंट रेट कॉन्स्टेंट फॉर ईच रिएक्शन, फॉर ईच रिएक्शन. सो वो रेट कॉन्स्टेंट यहां पर यूज करिए अभी. वो रेट कॉन्स्टेंट क्या करना है, एंजाइम प्लस सबस्ट्रेट रिवर्सिबल रिएक्शन बाय के वन बाय के टू. नेक्स्ट यहां पर क्या कर रहे हैं, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स. सो हियर द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स इज रिवर्सिबल रिएक्टेड टू
K3 rate constant, K3 by K4 rate constant to form enzyme plus productivity, overall reaction. So this wall reaction of logam identify carry this wall reaction. So keep it in your mind. So this is enzyme substrate complex, enzyme plus substrate. So to form to the enzyme substrate complex. So enzyme substrate form karna ke liye rate concentration kya kar raha hai na? K1 and K2. K1 and K2. So here the K1 and K2 of the enzyme substrate complex. Wo wala kya karna environment karke wo complex kiya. Enzyme substrate complex. So enzyme substrate complex involve karna ke baad kya karna enzyme substrate kya kar raha hai na? So produce kar rahe, kya produce kar rahe? Production produce kar rahe enzyme removal hoga. By the rate concentration kya kar raha hai na? K3 and K4. Keep it your mind. So K1 K4 kya choose kar rahe? Enzyme substrate complex ka choose kar rahe. And K3 K4 kya choose kar rahe? Enzyme plus productivity ka choose kar rahe. Keep it your mind. वो वाला equation number 1 में आप लोगों को लिखना चाहिए. So लिखेगा तो यहाँ पर देखिए, enzyme substrate complex is formed to the enzyme plus substrate is formed to the enzyme substrate complex. So that मतलब for example K1. So K1 क्या करना है? K3 के बारे में greater than होगा. So that मतलब this year the energy ज़्यादा है. So यहाँ पर energy कम हो गया. So that मतलब यहाँ पर क्या लिखता है? K1 greater than K3. K1 greater than K3. So this one क्या करना ना, this one condition is also called as steady state condition. वो क्या बोलते ना, वो वाला steady state condition बोलते हैं. This one condition is also called as steady state condition. So steady state condition मतलब क्या करना है, a few million seconds after enzyme and substrate have been mixed. वो एंजाइम और सबस्ट्रेट क्या करना है, ए फ्यू मिली सेकंड्स आफ्टर क्या करना है, एंजाइम एंड सबस्ट्रेट हैव बीन मिक्स्ड. मिक्स्ड मतलब ये द फॉर्मेशन टू द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स. सो हियर द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स डज नॉट चेंजिंग अलोंग विद एज एस मतलब सबस्ट्रेट इज नॉट फॉर्मड इन लार्ज एक्सेस. सो दिस वन वो क्या करना है, चेंजिंग नहीं है लार्ज एक्सेस में, वो चेंजिंग नहीं है. दिस वन few time after per year kya karna, we can use it to the rate concentration of the enzyme K1 or K2. Use karna ke time kya karna, it will changing to produce to the productivity, it will changing to produce to the productivity. Aap logo mo wo understanding karna chahiye. So that matlab kya karna na, ya par decompose kaun kar raha hai, decompose it kaun kar raha hai. So here the decompose it kaun kar raha hai na, the recognizing the rate of the formation of enzyme substrate complex. So this is enzyme substrate complex. So here the enzyme substrate complex is recognizing the rate of the enzyme substrate complex is equal to the rate of decomposition of the enzyme substrate complex. So this one kiska equal hoga na, decomposition of the enzyme substrate complex equal ho gaya. So this one क्या करना है, decomposition of the enzyme substrate complex का equal हो गया. So steady state reaction में क्या करना ना, decomposition of the enzyme substrate complex just balance the rate of the formation. So this one क्या कर रहा ना, formation कर रहा, this one, this is a formation of the enzyme substrate complex, this one है. So this one complex क्या करना है, this one decomposition कर रहे, the rate of this one formation of the jointed of the enzyme substrate complex. Keep it your mind, don't confusion here. Enzyme substrate complex क्या करना है, mix कर रहा है. So few seconds में mix करके क्या करना है, enzyme substrate complex मिलेगा. Enzyme plus substrate is formed to the enzyme substrate complex by the using of the K1 or K2 rate concentration. Keep it your mind. वो rate concentration में क्या करना है, this one क्या बोलते हैं, enzyme substrate complex. So here the enzyme substrate complex क्या करना है, decompose कर रहा है. So that मतलब क्या करना है, here the enzyme substrate complex है. So this one enzyme substrate complex is a formation of the enzyme substrate complex. Formation of the enzyme substrate complex is equal to the this one enzyme substrate complex ki dekhiye decomposition of enzyme substrate complex. So that matlab kya karna, formation of the enzyme substrate complex is equal to the decomposition of the enzyme substrate complex. वो equal हो गया, वो both are rate concentration में formation enzyme substrate complex. So
सो दिस वन क्या करना है, डिकम्पोजिट कर रहे हैं. सो दिसका एनर्जी इक्वल हो गया, इक्वल है. सो बोथ आर द एनर्जी क्या कर रहे हैं ना, इक्वल टू दिस एनर्जी. एंजाइम सब्सट्रेट कॉम्प्लेक्स का एनर्जी इक्वल हो गया. We can write the rate of the formation. सो वो क्या है फॉर्मेशन कर रहे हैं, रेट ऑफ फॉर्मेशन. एंजाइम प्लस सब्सट्रेट इज एंजाइम सब्सट्रेट कॉम्प्लेक्स, दिस वन फॉर्मेशन कर रहे हैं ना, फॉर्मेशन ऑफ द एंजाइम. सो इज इक्वल क्या लिखता है यहां पर, रेट इज इक्वल यस एंजाइम सब्सट्रेट कॉम्प्लेक्स इज इक्वल टू द डिकम्पोजिशन ऑफ द रेट ऑफ डिकम्पोजिशन ऑफ एंजाइम सब्सट्रेट कॉम्प्लेक्स rate of decomposition of enzyme substrate complex. Keep it your mind. So rate formation of the enzyme substrate complex, this one yes. So this one is equal to rate decomposition of the enzyme substrate complex. वो वाला आप लोग हमें इक्वेशन में लिखना चाहिए. कीप इट योर माइंड, अंडरस्टैंडिंग हो गया ना. सो दिस वन आप लोग हम कैसे लिखते हैं, दिस वन आपसे कैसे लिखते हैं, रेड फॉर्मेशन ऑफ द एंजाइम कॉम्प्लेक्स. रेड फॉर्मेशन ऑफ द एंजाइम कॉम्प्लेक्स में देखिए क्या चाहिए, एंजाइम कॉम्प्लेक्स एंजाइम सब्सट्रेट कॉम्प्लेक्स के लिए K1 चाहिए. सो दैट मतलब आप लोग हम कैसे लिखते हैं, K1 इंटू एंजाइम इंटू सबस्ट्रेट, वो वाला लिख दिया, एंजाइम इंटू सबस्ट्रेट. K1 इज इक्वल टू एंजाइम इंटू सबस्ट्रेट. सो नेक्स्ट वन क्या कर रहे हैं ना यहां पर, K1 इज इक्वल टू एंजाइम इंटू सबस्ट्रेट प्लस K4. देखिए K4 क्या बोलना है, K4 इज इक्वल टू एंजाइम इंटू एंजाइम इंटू प्रोडक्टिविटी. देखिए से K1 इज इक्वल टू एंजाइम इंटू सबस्ट्रेट, K4 इज इक्वल टू एंजाइम इंटू प्रोडक्टिविटी, वो वाला है. सो K4 इज इक्वल टू एंजाइम इंटू प्रोडक्टिविटी, एंजाइम इंटू प्रोडक्टिविटी, दट मतलब एंजाइम प्रोडक्टिविटी कॉम्प्लेक्स, दिस वन वो रिवर्सिबल रिएक्शन है, एंजाइम प्रोडक्टिविटी कॉम्प्लेक्स K4 इज इक्वल टू. सो इज इक्वल टू दिस वन, देखिए सो दिस वन क्या करना है, एंजाइम. सो K1 इज इक्वल टू एंजाइम सबस्ट्रेट, K4 इज इक्वल टू एंजाइम प्रोडक्टिविटी. सो वो दोनों क्या करना है, किसका इक्वल हो गया, K2 का इक्वल है. K2 क्या है यहां पर, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स. देखो सो दिस वन का इक्वल है, सो दिस वन K1, सो वो K1 क्या करना है, दिस वन K4, सो दिस वन K3, सो दिस वन किसका, K1 प्लस K4 इज इक्वल टू K2 प्लस K3. कीप इट योर माइंड, वो इक्वल करने के लिए प्लस K3, सो K3 क्या है, K3 क्या है, रिवर्सिबल डायरेक्शन में क्या होगा, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स है, सेम टू सेम K3 एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स. कंफ्यूज मत करिए आप लोगों, सो कंफ्यूज मत करिए. सो K3 इज कंसिडर एज ए एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, K1 इज कंसिडर एज ए एंजाइम सबस्ट्रेट एंड K2 इज कंसिडर एज ए एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स. सो एंजाइम इंटू सबस्ट्रेट प्लस K4 क्या करना ना, एंजाइम इंटू प्रोडक्टिविटी इज इक्वल टू द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स प्लस एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स. कीप इट योर माइंड, सो दिस वन आप लोगों अंडरस्टैंडिंग करिए, वो इक्वेशन में अंडरस्टैंडिंग करिए. एंड देयरफॉर मतलब ऐसे कर रहे, एंड देयरफॉर क्या कर रहा है,
एंड देयर फोर अभी क्या करना है के वन के फोर है ना, सो के वन के फोर में एंजाइम यहाँ पर एंजाइम है, यहाँ पर एंजाइम है, वो एंजाइम क्या कर रहा है ना, वो एंजाइम सेपरेट करिए एंजाइम, फॉर एग्जाम्पल दिस वन एंजाइम, सो दिस वन एंजाइम सेपरेट करेगा तो क्या मिलता है देखो, सो दिस वन एंजाइम सेपरेट करेगा करना के टाइम में क्या मिलता है, यहाँ पर देखिए क्या मिलता है के वन क्या मिलता है एस के वन एस प्लस के फोर पी के वन एस में के वन एस प्लस के फोर पी वाई बिकॉज आप लोग हम क्या कर रहे हैं सेपरेट किया दिस वन का, सो सेपरेट करके तो हम के वन एस माइनस के वन एस प्लस के फोर पी वो वाला, सो दिस वन वो एंजाइम सेपरेट सेपरेट किया, सो सेपरेट करने के बाद यहाँ पर सेम टू सेम ऐसे करिए, सो वहां पर सेम टू सेम ऐसे करेगा तो क्या होगा ना वो रिएक्शन में इज इक्वल टू एंजाइम इक्वल होगा ना, वो दोनों हम सेपरेट करो एंजाइम इंटू क्या मिलता है यहां पर के टू प्लस के थ्री क्या मिलता है यहां पर के टू प्लस के थ्री, सो कीप इट योर माइंड, सो दिस वन इक्वेशन सिंप्लीफिकेशन किया, सो सिंप्लीफिकेशन करना टाइम में क्या कर रहे हैं यहाँ पर हम लोग हम क्या कर रहे हैं ना वो इक्वेशन में क्या करना सेपरेशन ऑफ द इक्वेशन बाय करिए, सो दिस वन सेपरेशन ऑफ द इक्वेशन ऐसे करो एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बाय, सो दिस वन लिखिए एंजाइम, सो दिस वन एंड दिस वन एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, सो दिस वन एंजाइम सब्सट्रेट कॉम्प्लेक्स यहाँ पर लिखो दिस वन एंजाइम सब्सट्रेट कॉम्प्लेक्स, सो दिस वन सेपरेट सेपरेशन पोर्शन दिस वन सेपरेट किया दिस वन सेपरेट किया यहाँ पर ऐसे लिख दो बाई बाई में डिवाइडिंग करिए, सो डिवाइडिंग करना टाइम में क्या करना यहाँ पर क्या मिलता है देखो यहाँ पर क्या मिलता है वहाँ पर सेम टू सेम लिख दो, सो इक्वल टू के वन एस प्लस के फोर पी बाय दिस वन K2 टू प्लस के थ्री सेम टू सेम लिख दिए अंडरस्टैंडिंग हो गया ना, सो दिस वन क्या करना ना यहाँ पर लिखो दिस वन वहां पर लिखो लिखने के बाद क्या करना ना सेम टू सेम लिखे के वन एस प्लस के टू पी बाई के टू प्लस के थ्री वो वाला इक्वेशन है वो इक्वेशन आप लोगों को लिखना चाहिए, सो लिखने के बाद क्या कर रहे हैं ना आप लोग माय डियर स्टूडेंट्स सो वी आर अंडरस्टैंडिंग हियर द हियर दिस वन, सो के वन प्लस के टू, सो के वन प्लस के टू में क्या कर रहे हैं ना आप लोगों के वन प्लस के टू के वन प्लस के थ्री में आप लोगों क्या कर रहे हैं लेट आई विल डिस्कस यू दिस वन राइट, सो नेक्स्ट वन दिस इक्वेशन क्या करना सिंप्लीकेशन करिए, सिंप्लीकेशन कैसे कर रहा है देखो एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बाय एंजाइम इज इक्वल सिंप्लीकेशन करिए के वन एस बाय के टू प्लस के थ्री प्लस दिस वन देखो के फोर पी बाय के फोर पी बाय के टू प्लस के थ्री वो इक्वेशन आप लोगों लिखिए, सो दिस वन सिंप्लीकेशन करेगा तो सो दिस वन इक्वेशन मस्ट बी वी आर राइट टू दिस इक्वेशन, सो दिस वन इक्वेशन आप लोगों को अंडरस्टैंडिंग करना चाहिए, वो इक्वेशन विच इक्वेशन एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बाय एंजाइम इज इक्वल के वन एस बाय के टू प्लस के थ्री प्लस के फोर पी बाय के टू प्लस के थ्री, सो दिस वन इक्वेशन क्या करना है सिंप्लीकेशन करना चाहिए, सो सिंप्लीकेशन करना के लिए आप लोग हम क्या कर रहे हैं दिस वन इक्वेशन सिंप्लीकेशन करना के लिए आप लोग हम क्या कर रहे हैं ना वी कैन सिंप्लीफाइड दिस इक्वेशन बाय द कंसर्डिंग सिंस वी आर एग्जामिनिंग द इक्वेशन एट अर्ली स्टेज ऑफ द एंजाइम कैटालिटिक रिएक्शन, सो एंजाइम कैटालिटिक रिएक्शन यूज करना के बाद क्या करना ना दिस रिएक्शन सिंप्लीफाई कर रहा है वो रिएक्शन, सो एर्ली कैटालाइटिंग रिएक्शन में क्या करना ना एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स है वो एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, सो एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स इज मॉडिफाइड टू द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स इज ब्रेक डाउन टू रिलीज टू द एंजाइम एंड प्रोडक्टिविटी, एंजाइम एंड प्रोडक्टिविटी दैट मतलब क्या करना ना
प्रोडक्टिविटी अरेंजिंग हो गया। सो प्रोडक्टिविटी का प्रोडक्टिविटी बिग और स्मॉल, प्रोडक्टिविटी इज ए वेरी स्मॉल बट सबस्ट्रेट इज ए वेरी बिग। सो सबस्ट्रेट इज ए वेरी बिग एंड प्रोडक्टिविटी इज ए वेरी स्मॉल, हेंस द रेट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ एंजाइम बाय द रिएक्शन। सो दट मतलब क्या कर रहे हैं नाम, एंजाइम प्लस प्रोडक्टिविटी, एंजाइम प्रोडक्टिविटी इज गिव्स टू फॉर्म टू द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स। सो इन दिस एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स क्या कर रहे हैं ना, सो हियर द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, अदरवाइज सिंप्लीफिकेशन कर रहे हैं जिसमें वो रिएक्शन सिंप्लीफिकेशन करने के लिए आप लोग हम क्या कर रहे हैं ना, सो मैक्सिमम क्या करना है, अर्ली रिएक्शन ऑफ अर्ली रिएक्शन वी आर यूजिंग टू देम। सो अर्ली रिएक्शन में क्या करना है, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स है। सो एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स क्या करना है, ब्रेक डाउन टू फॉर्म टू द प्रोडक्टिविटी। सो वो प्रोडक्टिविटी क्या करना है, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स इज ब्रेक डाउन टू फॉर्म टू द प्रोडक्टिविटी। सो हियर द प्रोडक्टिविटी प्लस एंजाइम इज फॉर्म टू द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, वो रिएक्शन यूज करना चाहिए। सो वो रिएक्शन आप लोग हम क्या करना ना, वी विल एक्सट्रीमली लो द टर्म ऑफ द K4P देखिए, सो दिस इज ए K4P बाय K2 प्लस K3। सो दिस वन रिएक्शन देखिए, सो दिस वन रिएक्शन क्या करना है, इसी टाइम में क्या करना है, इग्नोर करना चाहिए। वाई बिकॉज कहीं की इग्नोर कर रहा है, एंजाइम प्लस एंजाइम प्लस प्रोडक्टिविटी इज फॉर्म टू द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स। सो दट्स वे क्या करना आप लोगों वो वाला इग्नोर कर दूंगा, इग्नोर कर दूंगा। एंजाइम प्लस प्रोडक्टिविटी इज फॉर्म टू द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स। सो एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स यूज करेगा तो वो क्या करना है, K4 प्रोडक्टिविटी। सो K4 इज कंसिडर्ड टू द प्रोडक्टिविटी, K3 इज कंसिडर्ड टू द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, K2 इज कंसिडर्ड टू द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, बट K1 इज फॉर्म टू द एंजाइम सबस्ट्रेट, एंजाइम सबस्ट्रेट के K1 कंसिडर कर रहे। सो इसलिए क्या करना ना, K4 क्या कर रहे ना, वो K4 का रिएक्शन। सो K4 का रिएक्शन क्या करना, इग्नोर दिस रिएक्शन, इग्नोर दिस रिएक्शन। सो विच रिएक्शन इग्नोर कर रहा है, K4 का रिएक्शन इग्नोर करिए। सो K4 रिएक्शन के इग्नोर करेगा तो अभी आप लोग हम कैसे लिखते हैं, यहां पर कैसे लिखते ना, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बाय एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बाय एंजाइम, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बाय एंजाइम इज इक्वल टू K1 सबस्ट्रेट बाय K2 प्लस K3। सो दिस वन इक्वेशन आप लोग में अंडरस्टैंडिंग करिए। सो दिस वन इक्वेशन इक्वेशन नंबर टू, सो दिस वन इक्वेशन नंबर थ्री। सो इक्वेशन नंबर थ्री में क्या करना ना, इक्वेशन नंबर टू में K4 इग्नोर किया, इग्नोर करने के बाद क्या करना, इक्वेशन नंबर फोर मिल गया। सो वो इक्वेशन नंबर फोर नेक्स्ट वन देखिए माय डियर स्टूडेंट्स, इक्वेशन नंबर थ्री। सो यहाँ पर देखो K1, K2, K3। सो K1, K2, K3 दीज थ्री कॉन्स्टेंट्स, दिस वन रेट ऑफ द कॉन्स्टेंट्स है ना, K1, K2, K3। सो बिकॉज ऑफ K4 क्या करना, इग्नोर किया, इग्नोर करने के बाद क्या करना, K1, K2, K3 बोज आर विच कॉन्स्टेंट्स है, रेट कॉन्स्टेंट्स है। सो वो द रेट कॉन्स्टेंट्स ऑफ द K1, K2, K3, रेट कॉन्स्टेंट्स ऑफ द K1, K2, K3 इज वी आर गिव टू द वन ऑफ द सिंगल कॉन्स्टेंट, वो बोथ का क्या करना, थ्री का K1, K2, K3। सो K1, K2, K3 के क्या करना, वी आर गिव टू द वन ऑफ द सिंगल कॉन्स्टेंट दट इज कॉल्ड KM। वो तीनों रेट कॉन्स्टेंट का अनदर नेम दे दिया, KM बोल दिया। सो KM, वो KM रिएक्शन कैसे लिख दी ना, वो KM रिएक्शन, KM इक्वेशन इज K2 प्लस K3 बाय K1 इज इक्वल KM। सो दिस वन रिएक्शन है, KM का रिएक्शन। सो हम लोग क्या करना ना, सो K1, K2, K3 इज इक्वल टू द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बाय द एंजाइम। सो हियर द दिस वन इक्वेशन का हम लोग क्या यूज करना चाहिए, वो इक्वेशन यूज करेंगे तो होगा ना, सो चलेगा। सो दट्स वाई क्या करना आप लोग हम क्या कर रहे ना, इसका इक्वेशन में क्या कर रहे ना, हम लोग हम यूज कर सकते हैं। सो कैसे यूज कर सकते, लेट वी विल शो देयर दिस वन इक्वेशन। सो दिस वन इक्वेशन के क्या बोलते हैं, इक्वेशन नंबर फोर। सो हियर द इक्वेशन नंबर फोर क्या कर रहे ना, इक्वेशन नंबर फोर यहाँ पर यूज करना चाहिए, वो इक्वेशन में यूज करिए, वो इक्वेशन के साथ में क्या करना यूज करिए। सो दट मतलब क्या करना है, 3/4।
So 3 by 4 is equal to 3 by 4 reaction, 3 by 4 equation. So 3 equation and 4 equation karo. So 3 equation, 4 equation karegat kya karna hai? Enzyme substrate complex by enzyme is equal to K2 plus K3. K2 plus K3 by K1S. So here the K2 plus K1 by the K2S is equal to iska samana hai? Km ka saman. Km ka saman this one. So isliye kya karna wo equation ho, aise likh dunga. Enzyme plus substrate by the enzyme equal to Km by S. So this one. So this one equation kya karna hai? Yahan par likh diya Km by S. Bujhle bujhne na. So this one equation number 5 uska dal do. So equation number 5. So equation number 5 dalna ke baad kya karna, aap log hum kya kar rahe na. So next one ho, aap logo mein dekhna chahiye. So kya dekh rahe hai, let I will discuss. So next one में क्या कर रहे हैं ना, आप लोगों को पता है enzyme substrate complex is equal to the Km by S. So वो लोग आप लोगों का वो पता चलेगा this one. So this one equation क्या कर रहे हैं ना, next one में देखो. So this one equation is easily measurable. वो measurable करना के लिए क्या करना, वो equation use हो गया. वो equation कैसे use हो गया, enzyme and enzyme substrate complex easily measurable the value. Value is measurable कर रहा है. So we can resolve this problem if we consider that the total enzyme concentration. So total वो equation में क्या करना, वो problem हो, वो values क्या करना, easily measurable कर रहे हैं. But here the resolve of the enzyme, total enzyme. So resolve of the total enzyme problem क्या करना, consider कर रहे, total enzyme concentration. So total enzyme concentration, आप लोगों क्या करना, टोटल एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन इन द रिएक्शन कॉन्स्टेंट ऑफ द एंजाइम. सेकंड वन क्या करना, टोटल एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन. नेक्स्ट वन एंड सेकंड वन क्या करना ना, सो दिस वन एंजाइम, सो दिस वन क्या करना, रिएक्शन एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन. So this one of total enzyme concentration E and our reaction enzyme concentration E. So those are kya karna na, which can understanding to give to this energy. Wo energy kaise consider kar raha hai, let I will discuss you this one. So kaise convert kar raha hai, yahan par dekhiye. So which is the pre plus of this enzyme combination with the enzyme substrate. So enzyme substrate, there the free enzyme concentration E, therefore ET. So this one क्या करना है, फ्री एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन. सो फ्री एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन का क्या बोलते हैं, ई सिंबल कर ली, वी कैन शो टू द ईटी इज इक्वल माइनस एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स. एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स सो क्यों बोलते हैं वो वाला, टोटल एंजाइम एनर्जी दिस वन. So total enzyme energy is equal to the reaction of the enzyme concentration. So copper reaction कर रहा है enzyme substrate complex by the enzyme. So that मतलब क्या करना ना, so here the total enzyme reaction is equal to free enzyme reaction, or total enzyme reaction is equal to ET minus ES. So वो ET minus ES का कैसे लिखते हैं ना, यहाँ पर लिख दो, वो equation में लिख दो. वो equation में कैसे लिखता है देखो, वो equation में कैसे लिखता है, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बाय एंजाइम दिस वन. सो एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बाय एंजाइम, सो उसके बारे में क्या लिखता है, इज इक्वल टू Km बाय S. Km बाय S में मैं क्या बोल दिया, एंजाइम रेट ऑफ द एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन ET माइनस ES. ET minus ES by which का rate of the enzyme substrate complex, वो वाला लिखना चाहिए, वो वाला लिखना चाहिए. So वो वाला लिखेगा तो क्या होगा ना, आप लोग this one लिखना चाहिए. So लिखेगा तो क्या हो गया, let I will discuss you. वो वाला लिखेगा तो क्या होगा ना आप लोगों का, वो देखिए, वो एंजाइम
एंड वो कॉम्प्लेक्स वो दोनों क्या करना है रिमूवल हो गए। सो रिमूवल होने के बाद दिस वन रिमूवल होने के बाद क्या मिलता है, दिस वन रिमूवल होने के बाद क्या मिलता है आप लोग हम देखो। सो दिस वन रिमूवल होने के बाद वो मिलता है ई टी बाय ई एस एंजाइम इनवर्स, ई एस एंजाइम इनवर्स ET by ES enzyme inverse, so enzyme inverse वो मिल गया। सो ET by ES enzyme inverse में आप लोग हम कैसे क्या लिखता है यहाँ पर enzyme inverse मतलब ये क्या है दिस वन, सो क्या कैसे लिखता है ET by ES enzyme inverse is equal to, वो इक्वेशन लिखना चाहिए ये इक्वेशन is equal to Km by S, Km by S। सो दट मतलब क्या करना आप लोगों वो इक्वेशन में क्या करना द रिजर्वेशन ऑफ द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स। सो दिस इज एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, यहाँ पर वो वाला कॉम्प्लिकेट है एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स। सो हियर द एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स में क्या करना ना, सो हियर द टू पोर्शन आर देयर, दिस वन एंजाइम देखिए, सो दिस वन एंजाइम में क्या करना टोटल एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन एंड नेक्स्ट वन क्या करना हियर द एंजाइम में नेक्स्ट वन क्या करना रेट ऑफ द एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन। सो हियर द टोटल एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन इज इक्वल टू द रेट ऑफ द एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन। सो रेट ऑफ द एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन सिंबल के लिए क्या बोलते हैं ना ईटी माइनस ES बोलते हैं। सो टोटल एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन इज इक्वल टू द ईटी माइनस ES, वो वाला आप लोग बुझने बुझने ना वो अंडरस्टैंडिंग करिए। सो दिस वन में क्या करना ना ईटी माइनस ES मतलब यहाँ पर देखो वो इक्वेशन लिखो, वो इक्वेशन के बारे में दिस वन है ई एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बाई ई इज इक्वल टू क्या होगा ना दिस वन है एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स इज इक्वल टू ईटी माइनस ES बाई ES। सो दिस वन का कैसे लिखते हैं वो वाला का, सो दिस वन कैसे लिखता है ईटी बाई ES इनवर्स लिखते है वो वाला का ईटी माइनस ईएन का क्या करना है इनवर्स लिखते है। सो दिस इज दिस वैल्यू किसका इक्वल का वैल्यू है, सो दिसका इक्वल वैल्यू है, सो दिसका इक्वल वैल्यू यहाँ पर क्या करना है यहाँ पर लिखना चाहिए। सो देयरफॉर वी आर राइटिंग टू दिस ईटी बाई ES इनवर्स इज इक्वल किसका समान है किसका इक्वल है के एम बाई एस का इक्वल है। सो वो के एम बाई एस इक्वेशन यहाँ पर लिखना चाहिए। सो दट मतलब इसमें क्या करना इक्वेशन सिक्स में क्या करना ना 5/6 करो 5/6। सो 5/6 करेगा तो क्या करना वो इक्वेशन मिलेगा। सो दिस वन इक्वेशन नंबर 7 लिख दो, सो कीप इट योर माइंड इक्वेशन नंबर 7 लिखो, डोंट कंफ्यूजन हियर। सो नेक्स्ट वन क्या कर रहे हैं ना आप लोग हम क्या कर रहे हैं ना वो इक्वेशन सिंप्लीकेशन करिए ईटी बाई ES इज इक्वल ईटी बाई ES इज इक्वल KM बाय S, KM बाय S वो इनवर्स क्या करना है यहाँ पर लगा दीजिए प्लस I, दिस इज इनवर्स वो लगा दीजिए दिस वन इक्वेशन नंबर 8, इक्वेशन नंबर 8। सो दट मतलब यहाँ पर इनवर्स क्या मिल गया वहाँ पर मिल गया। सो दिस इज माइनस इनवर्स है, सो माइनस वो माइनस इनवर्स क्या करना है वहाँ पर प्लस में कन्वर्सन हो गया, प्लस में कन्वर्सन हो गया आप लोग हम आइडेंटिफाई करिए वो वाला इक्वेशन। सो दिस वन इक्वेशन में क्या करना अनदर वन, सो माय डियर स्टूडेंट्स सो दिस वन इक्वेशन इज कैनॉट बी इजिली डिटरमाइंड, सो रीड करने के लिए डिटरमाइन करने के लिए यूजफुल नहीं है, इसलिए क्या करना वो वैल्यू क्या करना इजिली डिटरमाइन करने के लिए क्या करना वी आर यूजिंग टू द इनिशियल वेलासिटी, इनिशियल वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी। सो इनिशियल वेलोसिटी क्या करना है यूज कर रहे इनिशियल वेलोसिटी, सो वेलोसिटी यूज कर रहे हैं इसका सिंबल के लिए वी कैन कॉल टू दिस वन इनिशियल वेलोसिटी सिंबल के लिए वी कैन शॉर्ट इनिशियल वेलोसिटी वी मैक्स,
सो दिस इज ए रिलेशनशिप बिटवीन टू द वी मैक्स. आप लोगों में वो अंडरस्टैंडिंग करने के लिए वो यूज करिए वी मैक्स. सो वी मैक्स इज एटेनाइड व्हेन द टोटल एंजाइम. सो वी मैक्स इज एटेनाइड व्हेन द टोटल एंजाइम. सो टोटल एंजाइम एटेनाइड करने के लिए क्या करना वी मैक्स यूज कर रहे टोटल एंजाइम. टोटल एंजाइम. सो टोटल एंजाइम इज इक्वल टू ई टी. आप लोगों को पता है ई टी. सो टोटल एंजाइम इज इक्वल टू ई टी. सो इज कंप्लीटली कॉम्प्लेक्स विथ द सैचुरेशन ऑफ अमाउंट ऑफ एस. सो दिस वन में क्या करना कंप्लीटली कॉम्प्लेक्स विथ द सैचुरेशन ऑफ द एस. एस क्या करना सैचुरेशन हो गया वो वेलासिटी में. एस मतलब क्या करना सबस्ट्रेट सैचुरेट हो गया. सो सबस्ट्रेट सैचुरेट हो गई तो क्या बोलते हैं यहां पर वी मैक्स. वी मैक्स इज इक्वल टू के रेट कॉन्सेंट्रेशन बाय रेट कॉन्सेंट्रेशन इन टू द ई टी. अरे पहले वो एंजाइम क्या बोल दिया पहले एंजाइम देखो. सो पहले एंजाइम आप क्या क्या बोलते हैं यहाँ पर देखो वो पहले एंजाइम में. सो दिस वन एंजाइम में क्या